चिकन का लेग पीस। हेलो दोस्तों, नमस्कार। फिर से स्वागत करती हूँ तितली डॉट मिस्टी फूड व्लॉग में। तो दोस्तों देखिए, आज लेके आए हैं हम एक नया वीडियो। तो आज हम बनाने वाले हैं देसी चिकन। देखिए, चिकन को हमने काट के एकदम धो के फ्रेश कर लिए है। तो देखिए चिकन बनाने, तो देखिए यह है देसी चिकन। इसको कटवा के लाए हैं। ये देखिए, तो इसको अब बनाएंगे हम। यहाँ हमने आलू भी कटिंग कर ली है चिकन में डालने के लिए। तो यहाँ पे हमने मसाला भी तैयार कर लिया है। तो चलिए बनाते हैं। तो कढ़ाई में हमने डाल दिया है तेल। देखिए, तो तेल हमारा गर्म हो चुका है। तो हम अभी फोरन के लिए ले लिया है। देखिए, 2 लौंग, 2 इलायची और थोड़ा सा जीरा, और यहाँ पे कुछ तेजपत्ता डाल देते हैं। डाल देते हैं प्याज। तो प्याज हमारा एकदम देखिए फ्राई हो चुका है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं मसाला। डाल दिया लहसुन का पेस्ट, ये है अदरक और जीरा का पेस्ट। इसको अच्छी तरह से फ्राई कर लेते हैं। चिकन को डाल देते हैं। टमाटर डाल देंगे, हल्दी पाउडर डाल देंगे, मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार। तो इसको हम अभी अच्छे से मिला लेंगे एक साथ। पूरा मसाला वसाला, हल्दी वल्दी पूरा एक साथ मिला लेते हैं अच्छी तरह से चिकन में। तो इसको हम अभी थोड़ा सा ढक देंगे 2-4 मिनट के लिए। तो अभी हम ढक्कन को हटा देते हैं। तो देखिए हमारा यहाँ मटन कितना अच्छी तरीके से बन रहा है। तो हमारा चिकन जो है कषा हो चुका है। तो हम भी इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे रसा के लिए। तो हमारा जो चिकन है बन के तैयार हो चुका है। अभी हम इसमें थोड़ा सा गरम मसाला ऐड कर देंगे। तो यहाँ हमारा चिकन तैयार हो चुका है। अभी हम इसको उतार लेते हैं। हेलो गाइस, तो आज गाइस खाएंगे देसी चिकन। निकाल लेते हैं देसी चिकन। और खाएंगे गाइस सलाद में मूली, टमाटर, प्याज और कच्ची मिर्ची। नहीं है, तो ट्राई करके देखते हैं।
बहुत ही मस्त बना है गाइस हमने। ये आ गया पंजा। लहसुन है गाइस, तेल है, तेल तेल तेल। पंजा ट्राई करके देखते हैं। ये है देसी चिकन का लेग पीस। बाकी बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही जबरदस्त। थोड़ा सा नींबू डाल लेते हैं। आनंद आ गया। एक आलू ट्राई करके देखते हैं। आलू देखिए गाइस कितना मस्त गल गया है। देखिए गाइस कितना अच्छा गला हुआ है चिकन, देसी चिकन।
बहुत ही मस्त, बहुत ही ज़बरदस्त बना है गाइस। वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए और वीडियो को सब्सक्राइब कर दीजिए।